हैप्पी टून। बिल्ली और चूहे की कहानी। यह कहानी है एक बिल्ली और चूहे की, जो पहले तो बहुत बड़े दुश्मन होते हैं एक दूसरे के, फिर बाद में दोनों में दोस्ती हो जाती है। एक पुरानी लेकिन प्यारे से घर में एक चंचल बिल्ली रहती थी, जिसका नाम था मिनी। और उसी घर के एक कोने में एक नन्हा सा छोटा सा प्यारा सा चूहा रहता था, जिसका नाम था गोलू। वह बिल्ली को बहुत तंग करता था और वह बहुत शरारती भी था। गोलू चूहा बहुत ही तेज हंसता और कहता बिल्ली से कि मिनी दीदी, आप मुझे पकड़ नहीं पाओगी, मैं तो छुप जाऊंगा। बिल्ली मिनी गुस्सा कर बोलती है, अभी देखो तुम कहाँ छुपते हो मुझसे बचकर, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। आज तुम मुझसे बच नहीं पाओगे। हर दिन मिनी बेचारी बिल्ली गोलू के पीछे दौड़ती, पर गोलू को पकड़ नहीं पाती। और गोलू कभी अलमारी के पीछे तो कभी मेज के नीचे छुप जाता और बिल्ली पकड़ ना पाती। तो गोलू बहुत हंसता, उसे बहुत मजा आता और निडरपन दिखाता। एक दिन जोरदार बारिश शुरू हो गई और घर में पानी ही पानी हो गया। फर्श फिसलन भरी हो गई और मिनी बेचारी फिसल गई और एक गहरे कोने में जाकर फंस गई। मिनी कहती, बेचारी बचाओ बचाओ, कोई है क्या? गोलू ने आवाज़ सुनी, वह डर गया, लेकिन फिर बोला, अरे यह तो मेरी दुश्मन है, लेकिन मुसीबत में किसी को अकेला नहीं छोड़ते। गोलू ने एक रस्सी कुतरी और मिनी की ओर फेंका और मिनी ने उस रस्सी को पकड़ लिया। फिर धीरे धीरे बाहर आ गई। उसकी आंखों में आंसू थे। आज से तुम मेरे दोस्त हो, तुमने मेरी जान बचाई। गोलू तुम बहुत अच्छे हो। और उन लोगों ने रात भर खूब अच्छे से बात की। फिर बारिश रुक गई और फिर सूरज निकल आया और मिनी और गोलू साथ बैठे मुस्कुरा रहे थे। अब कोई डर न कोई पीछा करने वाला। और अब वो दोनों साथ खेलने लगे थे और खुश रहते थे, और घर के सभी जानवर भी खुश रहते थे, और दो दुश्मन अब सच्चे दोस्त बन चुके थे। तो बच्चों, आपको इससे क्या सीख मिलती है? कि दया सबसे बड़ी ताकत होती है और अपने दुश्मन की भी मदद करने से दुश्मन भी दोस्त बन जाता है। ओके दोस्तों, तो दोस्तों आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और हमें लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना। ओके दोस्तों, बाय बाय।